हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ज़रूरत से ज़्यादा बारिश के वक़्त दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा हवालैना वला अलैना, अल्लाहुम्मा अलल आकामी वल जिबाली वल आजामी वद्दिराबि वल औदियति व मनाबति शजर। ए अल्लाह, हमारे इर्द गिर्द बारिश बरसा और हम पर ना बरसा। ए अल्लाह, टीलों, पहाड़ों, जंगलात, ऊंचे मैदानों, वादियों और दरख्तों की जड़ों में बारिश बरसा। सही अल बुखारी 10-13। तो अल्लाह ताला हमें इस दुआ पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह।